Yes, counter conditioning. Counter conditioning is elimination of undesirable behavior by pairing conditional stimulus and unconditional stimulus other than the one that originally reinforced that behavior. Okay, or originally reinforced that behavior. That is matched with A with second. Okay, so now move on to the next is blocking. So blocking is that blocking is after conditioning a new conditional stimulus B when paired with the already conditioned stimulus conditional stimulus A and presented as compound stimulus. Little or no conditioning occurs. So when we talk about the little or no conditioning above and because of what presented as a compound stimulus when the new conditional stimulus B is paired with. So because of new we talk about the new conditional stimulus B and no conditioning occurs, then we sure blocking is here. Okay, now move on to the next, overshadowing. Okay, we know that conditioned suppression is go with three, option number three. So rest is only four. And if we talk about that overshadowing, so what is overshadowing? Overshadowing while while using compound conditional stimulus where one of its compound compound is conditional stimulus. Okay, yes, of its component is salient than other, only the salient component is conditioning. Okay, so that is salient component conditional, so that is a conditioned suppression. Sorry, overshadowing, that is overshadowing. Yes, overshadowing match with this option number four. While we using compound conditional stimulus where one of its components is more salient than the other. So अगर कोई भी कंपोनेंट है वो मोर साइलेंट है ना आधा है दूसरे वाले से, तो वो क्या हो जाएगा, ओवर शेडोइंग हो जाएगा, मतलब एक के ऊपर दूसरे का ओवर शेडोइंग होना. ओके, सो इस तरीके से हम इसे शॉर्ट आउट कर लेंगे, बट हमें आंसर तो पहले ही मिल चुका था. सो नाउ मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर एट. क्वेश्चन नंबर एट में देखिए कन्वर्जेंस फ्रेम अ कंसेप्ट और एक्सप्लेनेशन है. अगेन कन्वर्जेंस फ्रेम ऑफ रेफरेंस स्टीरोस्कोपिक विजन एंड एरियल परस्पेक्टिव. ओके, सो इफ आई एम जस्ट बी गेसिंग दैट वॉट आई नो, firstly aerial perspective. Okay, so two images, if you see, yes, aerial perspective is something that it is, if you see a distant mountain range on a crystal clear day, it's look like it was only a few miles away, and it's usually go through if you are just going means outside of your local area or your state, so you can easily feel such things. So lots of a time you experienced also in your past journeys, aisa aapne dekha hoga. So it happens. So ye to aap easily isko click kar sakte hain. So D, aerial perspective goes with that is first. Okay, so it is correct over here. So we can check out it. Its trick working, elimination trick is working over here or not. So D first. So एक आपका ये eliminate हो गया. Then this. अब यहाँ पे दो है हमारे पास में. So what we are doing for this? अब यहाँ पे हमें देखना है C goes with second and fourth, then second, fourth and third, then third and second. So what we are doing? Okay. जस्ट अब आपको एक और चाहिए होगा. ओके, यहाँ पे ये और ये आपका एलिमिनेट हो गया है, और इन दोनों टू एंड थ्री वाले में हमें चेकआउट करना है. सो नाउ अब देखते हैं इसमें से हमें और कुछ आता है. ओके, सो नाउ कन्वर्जेंस. व्हाट इज कन्वर्जेंस? ठीक है, सो कन्वर्जेंस इज एक्चुअली कन्वर्जेंस व्हेन वी लुक एट अ डिस्टेंट object, the lines of vision from our eyes are parallel, looking at nearby object, then eyes turn in. Convergence is eyes turn in. Okay, so convergence match with option number third. Okay, so now move on to the A goes with three. So yes, ye dono hum cut kar chuke the, trick ye work kar chuki hai hamari. Yes, this one. So option number two is correct. आप देख सकते हैं कितना simple है. हमें दो के बारे में नहीं पता था, तब भी हमने दो के through guess कर लिया है. Friends, ऐसा बहुत ही rare होता है, वरना आपको केवल एक ही अगर पता हो तो उसके through आप इसको eliminate कर सकते हैं. तो चलिए next कर लेते हैं जो बच्चे को हमारे. So what is frame of reference? Okay, what is frame of reference? So if we talk about the frame of reference or stereoscopic vision, so frame of reference here is
यस एन इंटरनल परस्पेक्टिव रिलेटिव टू विच इवेंट्स आर परसीव्ड. सो फ्रेम ऑफ रेफरेंस आपका किससे मैच करेगा, इससे मैच करेगा. एन इंटरनल परस्पेक्टिव जो होता है रिलेटिव रिलेटिव टू विच इवेंट्स आर परसीव्ड, जिससे परसीव करेगा इंटरनल रिलेशन से. ओके सो नाउ मूव टू स्टीरियोस्कोपिक विजन. सो वन मिनट, स्टीरियोस्कोपिक विजन इज दैट व्हेन द टू इमेजेस आर फ्यूज इनटू वन ओवरऑल इमेज. So C goes with second option. This one, when two images are fused into one overall image. जब भी दो images हैं वो fused होकर के into one overall image, एक image में हो जाएगी, तो वो क्या हो जाएगा आपका stereoscopic vision हो जाएगा. Convergence क्या हो जाएगा, when eyes turn in, okay? When eyes turn in. आप इस तरीके से इसे लेकर के चल सकते हैं कि अगर हम distant object को देखते हैं तो line vision from our eyes parallel हो जाती हैं looking at वन मिनट लुक एट इट नियर बाई ऑब्जेक्ट द आइज टर्न इन. ठीक है, आइज क्या हो जाती है, टर्न इन हो जाती है. इसी तरीके से आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस मैंने बताया था. ओके, फ्रेम ऑफ रेफरेंस में मैंने आपको यही बताया, फ्रेम ऑफ रेफरेंस इंटरनल परस्पेक्टिव से रिलेट करता है टू विच इवेंट्स आर परसीव, जो हम देखते हैं. ठीक है, अधिकतर हम दूर से भी अगर किसी चीज़ को देखते हैं और हमने कोई उसके लिए पहले से इंटरनल परस्पेक्शन ले रखा है तो उसके अकॉर्डिंग ही हम उस चीज़ को अज्यूम कर लेते हैं. एंड स्टीरियोस्कोपिक विजन मैंने आपको पहले बताया, तो स्टीरियोस्कोपिक विजन आपका हो जाएगा व्हेन द टू इमेजेस आर फ्यूज्ड इनटू वन ओवरऑल इमेज, अगर दो इमेज एक ही इमेज में मर्ज हो जाते हैं. ऐसी इमेजेस भी आपने देखी होंगी, एंड एरियल परस्पेक्टिव वाला आपका जर्नी के टाइम पर आपने कई बार फील किया होगा दिस वन. ठीक है, बहुत दूरी से हम किसी चीज़ को देखते हैं तो हमें क्या लगता है कि वो मतलब बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर डे है, तो उस समय हमें देख के लगता है कि वो चीज़ जो है हमारे बहुत क्लोज है. नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट. अगेन अजम्पशन एंड रीजन क्वेश्चन हियर इन क्वेश्चन नंबर 9. परसेप्शन रिमेंस कॉन्स्टेंट ऑल्दो द प्रॉक्सिमल सेंसेशन चेंज. ओके, अजम्पशन इज करेक्ट. नाउ रीजन, आवर परसेप्चुअल सिस्टम हैज मैकेनिज्म दैट एडजस्ट आवर परसेप्शन ऑफ द प्रॉक्सिमल स्टिमुलस. ओके, तो बोथ ऑप्शंस आर करेक्ट बिकॉज परसेप्शन रिमेन कॉन्स्टेंट है ऑल थ्रू द प्रॉक्सिमल सेंसेशन चेंज हो गया उसके बाद भी. तो रीजन में एक्सप्लेनेशन जो आपको दिया, वो आवर परसेप्चुअल सिस्टम हैज मैकेनिज्म दैट एडजस्ट आवर परसेप्शन ऑफ द प्रॉक्सिमल स्टिमुलस. तो बोथ आर करेक्ट एंड रीजन इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एसर्शन. ओके सो दिस वन. सो नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 10. अगेन कंसेप्ट एंड डिस्क्रिप्शन, लॉट्स ऑफ क्वेश्चन मैच लिस्टिंग हेयर. सो नथिंग टू वरीड, आई एम हेयर टू शो सॉल्व ऑल द क्वेश्चंस. फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजी, न्यूरो साइकोलॉजी, साइको फिजियोलॉजी एंड कॉग्निटिव न्यूरो साइंस. इफ वी टॉक अबाउट व्हाट क्लिकिंग फर्स्टली इन माय माइंड इज फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजी. सो व्हाट इज फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजी, समथिंग रिलेटेड विद फिजियोलॉजिकल एंड साइकोलॉजी. सो स्टडीज द साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स ऑफ ब्रेन डैमेजिंग इन ह्यूमन पेशेंट्स. सो ये किसकी स्टडीज होती है, साइकोलॉजिकल इफेक्ट क्या पड़ रहा है जो ब्रेन डैमेजिंग होता है ह्यूमन पेशेंट में. तो ये क्या हो गया, फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजी स्टडी. ठीक है, क्या स्टडी हो रहा है इसमें, स्टडी करिए साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स की, किसमें, ब्रेन डैमेजिंग इन ह्यूमन पेशेंट. तो इसमें दोनों चीज़ें हो गई, साइकोलॉजिकल इफेक्ट चेक किया रहा है जो कि ब्रेन डैमेज हुआ है एक ह्यूमन पेशेंट के अंदर. तो फिजियोलॉजिकल ये हो गया कि ब्रेन डैमेज हुआ है, तो दैट इज रिलेटेड विद समथिंग इज एग्जिस्ट इन फिजिक्स इन अवर फिजिक इन अवर ह्यूमन बॉडी. एंड साइकोलॉजी, साइकोलॉजिकल इफेक्ट चेक हो रहा है ब्रेन के डैमेज होने पे. ठीक है, ह्यूमन पेशेंट में. सो आप इसे इजीली कर सकते हैं अगर आपको जरा सा भी आइडिया है, आपने थोड़ा बहुत भी स्टडी किया हुआ है तो. ओके सो हम देख लेते हैं यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड काम करता है या नहीं. मैं ऐसे भी आपको क्लियर बता सकती हूँ, बट एलिमिनेशन मेथड मैं इसलिए करके बता रही हूँ कि एक नेचर डेवलप होगा आपका भी ये काम करने का. ओके सो ई का फर्स्ट, अब यस ट्रिक इज वर्किंग. ई का फर्स्ट देखिए, ए सी में है, बाकी ये भी एलिमिनेट हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया. सो दिस वन. ठीक है, इतना टाइम हमारे वेस्ट होने वाला ही नहीं है, क्योंकि वहाँ इतना टाइम नहीं होता है कि हम लोग वहाँ बैठ करके याद करें सोचें. ओके सो न्यूरोसाइकोलॉजी, न्यूरोसाइकोलॉजी इज स्टडीज द न्यूरल मैकेनिज्म ऑफ बिहेवियर बाय मैनिपुलेटिंग द नर्वस सिस्टम ऑफ नॉन ह्यूमन एनिमल्स इन कंट्रोल एक्सपेरिमेंट. देखिए, स्टडीज द न्यूरल मैकेनिज्म, जो हम स्टडी कर रहे हैं न्यूरल मैकेनिज्म की. ओके
of behavior by manipulating the nervous system of non-human animals in controlled experiment. Neuropsychology में क्या होगा, हम जो experiments करते हैं वो obviously किस पे कर रहे हैं, उसके अंदर हम लोग non-human मतलब non-human animals in controlled experiment में करके उसे check कर रहे हैं neural mechanism of behavior by manipulating the nervous system, manipulate करके चीज़ों को अलग अलग उसके अंदर conditional stimulus use करके, ठीक है. तो that is a neuropsychology. Okay, now move on to the next. Psychophysiology. So, psychophysiology is studies the relation between physiological activity and psychological process in human subjects by 1 minute. Yes. Psychophysiology studies the relation between psychological activity and psychological process in human subjects by non-invasive physiological recording. ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, साइकोफिजियोलॉजी की अगर बात कर रहे हैं तो इसमें एक स्टडीज़ है जो रिलेशन बिटवीन किसमें बता रही है, एक तो फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी बता रही है आपकी, ठीक है, एंड साइकोलॉजिकल प्रोसेस किस किस के बीच में, एक तो फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी और साइकोलॉजिकल प्रोसेस किसमें, इन ह्यूमन सब्जेक्ट्स बाय, ठीक है, बाय नॉन इन्वेसिव फिजियोलॉजिकल रिकॉर्डिंग. इसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो हमारा ये डायरेक्ट मैचिंग वाला ही पूरा है सेट. Cognitive neuroscience match with this. So studies the neural mechanism of human cognitive mainly by using functional brain imaging technique. So brain imaging technique जो आएगा वो cognitive neuroscience आएगा, ठीक है, something related with brain imaging technique. Okay. So that is a human cognition mainly by using, that is human cognition. ये आपको cognition actually नहीं दिख रहा है यहाँ पे, human cognition mainly by using functional brain इमेजिंग, ठीक है, फंक्शनल ब्रेन इमेजिंग टेक्निक. तो इस तरीके से आप इसे कर सकते थे. ये इसका एक्सप्लेनेशन हो गया. सो नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट, दैट इज विच ऑफ द फॉलोइंग एक्सप्लेन्स द थ्री शोल्ड हाइपोथेसिस रिगार्डिंग इंटेलिजेंस क्रिएटिविटी रिलेशनशिप. सो हम ऐसे एलिमिनेट करते आएंगे, आप पूरा पढ़ के इसे करिएगा. हाँ, डायरेक्ट अगर आंसर मालूम है तो कर सकते हैं. देर इज़ अ पॉजिटिव कोरिलेशन बिटवीन इंटेलिजेंस एंड क्रिएटिविटी, नो. देर इज़ अ पॉजिटिव कोरिलेशन बिटवीन इंटेलिजेंस एंड क्रिएटिविटी अप टू अ पर्टिकुलर लेवल ऑफ इंटेलिजेंस, नो. देर इज़ अ पॉजिटिव कोरिलेशन बिटवीन इंटेलिजेंस एंड क्रिएटिविटी बियॉन्ड अ पर्टिकुलर लेवल ऑफ इंटेलिजेंस, नो. सो देर इज़ अ नेगेटिव कोरिलेशन बिटवीन इंटेलिजेंस एंड क्रिएटिविटी बियॉन्ड अ पर्टिकुलर लेवल ऑफ इंटेलिजेंस. ओके, सो देर इज़ अ 1 मिनट.